नमस्कार दोस्तों, टाइपिंग डे 6 में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हम सीखेंगे होम रो। एक बार दिखाना भैया। आज हम सीखेंगे दोस्तों होम रो, अपर एंड लोअर रो की प्रैक्टिस एक साथ में कैसे करें। आज तक हम सीख चुके थे कि लोअर रो की प्रैक्टिस कैसे करें। अब कुछ बच्चों की प्रॉब्लम थी कि सर लोअर रो में हम हाथ जब रखते हैं तो थोड़ी तकलीफ हो रही है। तो एक बार दिखा देता हूं मैं आपको कैसे टाइप करना है। आपको जैसे मान लीजिए हाथ आप ऐसे रख रहे हो, ठीक है, ये मैंने हाथ रख लिया। अब जेड के लिए देखो, यहां से ये उंगली पीछे आएगी ऐसे, ये जेड लिख दिया मैंने। फिर यहां से ये एक्स आ जाएगा ऐसे कैसे, फिर यहां से बात करें तो ये सी आ जाएगी और यहां से वी आ जाएगा। फिर स्पेस देंगे हम। उसके बाद में देखिएगा दोस्तों, यहां से ये डॉट आएगा, इस उंगली से डॉट, यहां से ये कॉमा आ जाएगा और यहां से एम और यहां से एन और इसके बाद में यहां से बी आएगा। तो एक बार ऐसे प्रयास कीजिएगा। इसमें क्या होता है कि आपकी जो उंगली पीछे आ रही ना, उसमें आपको तकलीफ होती है कि यहाँ पे पीछे नहीं जा रही उंगली, या फिर एक तरीके से दर्द होता है उंगलियों में, या फिर थोड़ा बैठ नहीं रहा हाथ। तो शुरुआत में उंगली बैठाने में हल्की सी दिक्कत होगी। आप 5-6 सेट कीजिएगा एकदम, मतलब होम रो पे हाथ रख करके आराम से कीजिएगा, ठीक है। तो आराम से स्पीड आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ लोगों की प्रॉब्लम आ रही थी सर होम और अपर में वो दिक्कत आ रही थोड़ी बहुत, तो आप देखिए होम रो पे हाथ रखो ऐसे कैसे। होम रो पे हाथ रखने के बाद में आराम से, जैसे मान लो आपको लिखना है सी, लिखना है एस ई लिखना है, तो एस इससे आ जाएगा, ई इससे आ जाएगा, मतलब एक एक उंगली लेके जाओ। कुछ लोग बोल रहे थे कि सर हम जब टाइपिंग करते हैं तो हमारा पूरा ध्यान कीबोर्ड पे जाता है, ठीक है। तो आपको कीबोर्ड की तरफ बिल्कुल भी नहीं देखना। थोड़ी तकलीफ होगी आपको टाइपिंग करने में कि आपको ध्यान बार बार जा रहा है नीचे, लेकिन आपको सिर्फ यहाँ पे ध्यान देना है, सामने, नीचे नहीं देना कीबोर्ड पे। अगर आपकी आदत है कीबोर्ड पे देखने की तो अभी हटा देना दोस्तों। मतलब कीबोर्ड पे आपको बिल्कुल भी नहीं देखना 1% भी। आपका ध्यान पूरा यहाँ पे होना चाहिए, सामने। शुरुआत में हो सकता है गलतियां होंगी, लेकिन बाद में एकदम ठीक हो जाएगा। ये आपकी प्रैक्टिस के ऊपर है सारी चीजें ना। हो सकता है एक दिन का समय एक्स्ट्रा लग जाएगा, लेकिन कीबोर्ड पे आपको बिल्कुल भी नहीं देखना है, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा आप सब कुछ समझ गए होंगे। आज हम बात करेंगे दोस्तों होम, अपर एंड लोअर रो की प्रैक्टिस कैसे की जाती है। तो यहाँ पे 6 नंबर की प्रैक्टिस करेंगे। यहां से हम जाएंगे दोस्तों ड्यूरेशन पे 5 मिनट के लिए, मतलब 5 मिनट का सेट कर लीजिएगा, स्टार्ट कर देना। सामने देखो यहाँ पे लिखा रखा है हैंड स्मॉल चेस्ट। आपको इसको पढ़ना कैसे मनी मन में, जैसे मान लो हैंड आपको लिखना है तो आप पढ़ो HAND स्पेस, फिर यहाँ पे आपको स्मॉल लिखना है तो आपको पढ़ना कैसे इसको SMALL। यहाँ पे पढ़ना है CHEST। कुछ बच्चे क्या करते हैं डायरेक्टली पढ़ते हैं इसको, हैंड स्मॉल चेस्ट वेरी, ऐसे आपको नहीं पढ़ना। आपको एक एक लेटर को पढ़ना है, जिससे आपकी माइंड प्रोसेसिंग और आपका जो लिखने का तरीका एकदम सुटेबल चले। कई बार क्या होता है जैसे हम पूरे वर्ड पढ़ेंगे तो आपका ध्यान है ना यहां से हट करके कहीं और जगह जाएगा, ठीक है। तो आपको उससे बचने के लिए एक एक लेटर को पढ़ना है, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा ये भी आप समझ गए होंगे। अब हाथ कैसे रखना है, वापिस से होम रो पे रखना है ऐसे कैसे। आज हम देखो, ये आपकी अपर रो होती है, ये होम रो होती है, ये लोअर रो होती है, और आज हम तीनों को एक साथ में कैसे प्रैक्टिस करेंगे। हाथ आपको होम रो पे रखना है, ठीक है। अब यहां से मान लो आपको लिखना है क्या है, हैंड लिखना है, HAND लिखना है। देखिए दोस्तों, H इससे आएगा, H यहां से A और यहां पे N, और D किससे आएगा, इससे आएगा। तो आराम से हाथ उठाए बिना आपको टाइपिंग करना है, जो उंगली काम आ रही है उसी को उठाना है। जैसे स्मॉल लिखना है तो S इससे आ जाएगा, S, ठीक है। M इससे आएगा, M, ठीक है। A और LL किससे आएगा, LL। आराम से आपको टाइप करना है दोस्तों। आपको C कैसे टाइप करना है, यहां से ये उंगली जाएगी C पे ऐसे, C, ठीक है। फिर यहाँ पे H, ठीक है, E, S और यहाँ पे T प्रेस करेंगे दोस्तों। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे, आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। एक और शब्द बता रहा हूं कैसे लिखना है, जैसे वेरी लिखना है आपको यहाँ पे, तो वेरी, वेरी कैसे लिखेंगे। वी के लिए कौन सी उंगली आएगी दोस्तों, यहाँ पे ये उंगली वी के लिए आएगी, वी, फिर यहाँ से E, ठीक है। फिर इसके बाद में R की बात करें तो R इससे आ जाएगा, R, ठीक है। और Y किससे आएगा, इससे आएगा। मतलब आपका पूरा हाथ है ना होम रो पे रहना चाहिए, और जो उंगली आपके काम आ रही है उसी को आगे पीछे आपको करना है, ठीक है। आपको एक्स्ट्रा हाथ खड़ा नहीं करना है ऐसे। कुछ लोग ऐसे करेंगे एकदम, कुछ लोग तेजी से टाइपिंग करते हैं, ऐसा नहीं करना। आपको बस आपकी स्पीड से टाइपिंग करना है, जैसे आप सुटेबल हो ना आराम से लिखने में, वैसे आप टाइप करो। स्पीड मत सोचो शुरुआत में आपको सोचना है कि कैसे आप फिंगर सेट कर रहे हो और कैसे आपकी फिंगर चल रही है, ठीक है। आपका जो हाथ का पूरा बैलेंस है होम रो पे रहना चाहिए, और होम रो से आपकी आगे पीछे उंगली करनी है जो काम आ रही है वैसे वैसे, जल्दबाजी नहीं करनी इसमें। और आपको सामने पढ़ना भी आपको एक एक लेटर को है। जैसे हैंड पढ़ना है तो HEN पढ़ो, मतलब एक एक लेटर पढ़ना है आपको, और एक एक जो लेटर आप पढ़ रहे हो उसी को आपको टाइप करना है। आपको हैंड लिखना है तो आपको पढ़ना कैसे, HEN। तो जैसे H पढ़ रहे हो ना, मन में आया मेरे H, तो मैं लिखूंगा पहले H, फिर मेरे मन में आ रहा है E, तो फिर मैं लिखूंगा E, ठीक है। और फिर एन में टाइप करूंगा यहाँ पे। तो ऐसे आपको एक एक लेटर को टाइप करना है। मैं क्यों बोल रहा हूं आपसे एक एक लेटर पढ़ने की, क्योंकि ज्यादातर बच्चे पूरा वर्ड पढ़ते हैं और उस वजह से उनकी लाइनिंग मिसिंग होती है या एरर ज्यादा होती है। तो आपको एक एक लेटर को लिखना है अच्छे से और एक एक लेटर को पढ़ना है, ठीक है। तो दोस्तों बताइए कैसी लग रही है आपको टाइपिंग सीरीज। अगर आपको अच्छी लग रही है, समझ में आ रही है और आपके सारे डाउट क्लियर हो रहे हैं, तो इस टाइपिंग सीरीज को उन बच्चों के पास जरूर शेयर करो जो किसी भी वैकेंसी की टाइप कर रहे हैं या फिर DSSB की टाइपिंग कर रहे हैं। सभी बच्चों के पास शेयर कीजिए उनको, ठीक है। और मिलता हूं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक
तक के लिए अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो मेरे व्हाट्सएप नंबर है, आप आराम से पूछ सकते हैं मेरे से, कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे मैं बता रहा हूं वैसे वैसे आप हाथ रखिएगा और वैसे वैसे टारगेट लेके आएगा। टारगेट कितना चाहिए इसके अंदर मुझे चाहिए यहाँ पे 25 की स्पीड आपकी और 100 की एक्यूरेसी। मतलब यहां से मैं 5 की स्पीड इंक्रीज कर रहा हूं आपकी, अब 5 मिनट में 25 की स्पीड चाहिए, ध्यान देना, और 100 की एक्यूरेसी चाहिए। तो कौन कौन ऐसे बच्चे हैं जो 25 की स्पीड ले आएंगे इसके अंदर और 100 की एक्यूरेसी लाएंगे पूरी एकदम, ठीक है। और साथ में मन में ये हो जाना चाहिए आपकी कि अब मैं होम अपर एंड लोअर रो को एक साथ करने में एकदम कंफर्टेबल हूं, कोई दिक्कत नहीं आ रही मुझे। जब मन में ही फील हो जाए तब तक आपको ही करना है एक तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद, थैंक यू, बाय।